तो कैसे हैं दोस्तों, आज हम लोग जा रहे हैं मुंठाजाओ वाटरफॉल। ये है सौरभ लंगटसा और ये है थॉमसन हो जाए। सिर्फ हम लोग 3 है। ये देखो harangajao का पहला वाला जो स्टेशन है ना, वो ये देखो देखने में अभी अजीब सा लग रहा है। ये देखो तो अभी हम लोग मुंठाजाओ पे पहुंच चुके हैं। क्या है मुंठाजाओ पे। तो मुझे बहुत खुशी है कि मेन बाज़ार पे जो एरिया है वहाँ पर नहीं मिला, पर फिर भी यहाँ ये जो इस तरफ है स्टेशन के ऊपर साइड का, यहाँ पर जियोनेट मेला है। तो काफ़ी अच्छी बात है। तो ये देखो काफ़ी लंबा सीढ़ी है। ये 5000 स्टेप ज़्यादा है शायद। सब तरफ भी खाने पीने की ज़्यादा से ज़्यादा गच्ची लगाया है सब पे। मुझे तो रास्ता भी पता नहीं। ये दोनों अच्छे से देख लो। First I'm going to waterfall. It's not even 5%. तो मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ क्योंकि मेरे दोस्त ये दोनों ने कहा कि यहाँ पे वाटरफॉल है, तो मैंने कहा घूमने चलते हैं। थक गया यहाँ तक पहुँचते पहुँचते। It's not even 5% of our journey. ये देखो पूरा harangajao यहाँ से बहुत अच्छे से देख रहा है। पहाड़ और नीचे नदी, और यहाँ पर हर जगह जूम है, कल्टीवेशन। हाँ देखो सब जंगल। हम लोग शॉर्टकट से जा रहे हैं, पर फिर भी इतना लंबा रास्ता है। देखो ये दोनों आगे आगे जा रहा है। काफ़ी ठंडा है यहाँ का पानी बहुत। जो पीछे आ रहा है वो तो नंगा हो गया। इतना गर्म है यहाँ पे। यहाँ हम लोग थोड़े से रेस्ट ले रहे हैं और सिनारी भी देख रहे हैं। तो हम लोग पहुँच चुके हैं जहाँ पर हमें जाना था। वहाँ देखो, वहाँ पर भी एक है और यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी एक है। ये 3 जगह पर है और देखते हैं। ओह ये देखो मतलब बहुत टाइम के बाद वाटर घूमने आ रहा हो। वाटरफॉल पूरा डूब गया है। हम लोग नदी पे यहाँ पे हम लोग थोड़ा रेस्ट करेंगे, रेस्ट करके दिखेंगे आगे रास्ता कितना है। रास्ता पूरा ब्लॉक हो गया वाटरफॉल जाने के लिए।
पर लकड़ी ढूंढ रहे हैं हम लोग जलाने के लिए। लकड़ी भी यहाँ पर अवेलेबल है। इसका बाद हाँ, यहाँ पर सब कुछ अवेलेबल ही मिल गया है, इतना प्रॉब्लम भी नहीं हुआ है यहाँ पर आने में। का थोड़ा प्रॉब्लम होगा क्योंकि हम लोग बिना केरोसिन से आए हम लोग यहाँ पे, यही बड़ा दिक्कत है। जंगली स्टाइल वाला हम लोग आग जलाने के लिए। हाँ। तो यहाँ देखो और भी यहाँ ऊपर 2 आदमी हैं। Oh, Thompson Man versus Wild. ये देखो ओए लाइक खवा लाइक हल्दी, गार्लिक, ऑनियन और मसाला लीफ, इसके बाद चिली, और बस मस्टर्ड ऑयल। ये सब मिला के ये हो गया है। इस आग को जलाने में इतने तकलीफ हुआ है बता नहीं सकता। हम पलंगम से अच्छी स्मेल आ रहा है यहाँ से। मेरा तो मुंह पे पानी निकल आ रहा है। अभी तो हम लोग रिटर्न जा रहे हैं। यहाँ पर देखो All agur trees of Montazao. these are all agar trees and it is very beautiful to see. Nah, Zhang.